देसी स्वाद और प्रोफेशनल टच को साथ लाए इन शामली साए जनाब ने हमारे गांधीनगर गाजियाबाद में खोल दिया एक मल्टी कुजीन रेस्टोरेंट, जहां का फूड और एम्बियंस आपका दिल जीत लेगा। नॉक नॉक who's there? दरवाजे पे मैं खड़ा। आओ जी, हम आ चुके थे राइडर्स पिज्जा एंड रेस्टोरेंट अपने गांधीनगर गाजियाबाद, जहाँ पे मिलने वाला है आपको अफोर्डेबल खाना और साथ में एक बढ़िया पार्टी हॉल भी, एक प्राइवेट डाइनिंग एरिया के साथ एक कॉन्फ्रेंस हॉल भी मिल जाएगा काफी बढ़िया स्पेस के साथ। और खाने की बात करें जनाब तो इनका चाइनीज, तंदूर, नॉर्थ इंडियन हमने सब ट्राई कर लिया था, वही अपना शामली वाला टच दे रखा है एक नंबर। साथ में इनकी बेकरी भी है यहाँ पे, तो आपको केक या पेस्ट्री लेना है तो उसकी भी आपको टेंशन नहीं लेनी। तो आना मत भूलिएगा राइडर्स पिज्जा एंड रेस्टोरेंट गांधीनगर गाजियाबाद।